एक जमाने में एक गधा था, लेकिन ये कोई आम गधा नहीं था। ये बनना चाहता था यूट्यूबर। गधा जंगल में बैठा बोर हो रहा था। अचानक उसके दिमाग में एक बल्ब जला। क्यों ना यूट्यूब चैनल बनाऊं, मशहूर हो जाऊंगा। उसने मोबाइल उठाया, चैनल बनाया, फनी डोंकी व्लॉग्स, और शुरू हो गई मजाक की दुनिया। पहली वीडियो में बोला, हेलो दोस्तों, आज मैं दिखाऊंगा गधे की शाही जिंदगी। लेकिन जैसे ही कैमरा ऑन हुआ, पीछे से बंदर चिल्लाया, अरे भाई, तुम्हारे कान में घास फंस गई है। सब हंस हंस के लोटपोट। फिर बनाई वीडियो, अगर कान बड़े हों तो क्या करें? हल, हैट पहने। हैट उसके कानों पर फिट ही ना आई और उड़ गई हवा में। जानवरों के कमेंट्स आए, क्या जबरदस्त टिप है। गधे भाई, आप तो छा गए। एक दिन चैलेंज वीडियो आई, 1 मिनट में 10 आम खाऊंगा। पर आम थे हाथी के। वीडियो के आखिर में हाथी ने गधे को पेड़ पर लटका दिया। वीडियो वायरल। अब तो सब्सक्राइबर 10,000 से ऊपर। गधा कहलाने लगा डॉनकी स्टार। फिर आया लाइव स्ट्रीमिंग का दिन। आज मैं दूंगा आपके सवालों के जवाब। पहला सवाल, आपका पसंदीदा जानवर? गधा। गधा। दूसरा सवाल, अक्ल कब आई? गधा। अभी तक तो नहीं आई। सब जानवरों की जोर जोर से हंसी। आखिर में गधा बोला, दोस्तों, मैं रोज गलतियां करता हूँ, लेकिन हंसी जरूर देता हूँ। अगर हंसना चाहते हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। और जैसे ही मुड़ा, केले के छिलके पर फिसल गया। ओ माय दुम। नैतिक शिक्षा, अगर दिल साफ हो, नियत अच्छी हो, तो एक गधा भी सबको हंसा सकता है और मशहूर हो सकता है। खुद पर हंसना सीखो, खुश रहो और दूसरों को खुश रखो।